दोस्तों आज मैं आपको सर्दी, खांसी और बुखार से हम किस तरह से बचें, किस तरह से हम अपने इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें, बूस्ट करें, रोग प्रतिरोधक क्षमता को किस तरह से बढ़ाएं, बस आज मैं यही आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने कम से कम 8-10 तुलसी की पत्तियाँ ली हैं। तुलसी की जो मंजरी होती है उसे भी आप ज़रूर काम में लें, जो कि हमें बहुत सी बीमारियों से बचाती है। तुलसी का पौधा तो ज़्यादातर सभी के घर पर होता है। बहुत आसानी से हमें तुलसी की पत्तियाँ और तुलसी की मंजरी मिल जाती है। तो मैंने 2 बार इसे बहुत अच्छी तरह से साफ पानी से धो लिया है और 1 गिलास पानी में डुबाकर रख दिया है, ताकि पानी में इसका बढ़िया असर आ जाए, एक्सट्रैक्ट आ जाए। 1 छोटी चम्मच मैंने यहाँ अजवाइन ली है। आजकल के जो बढ़ते हुए प्रदूषण हैं और जो बीमारियां बढ़ रही हैं, बस उन्हीं से बचाव के लिए आज मैं आपको इस हेल्दी ड्रिंक को बनाना बता रही हूँ। तो 1 चम्मच अजवाइन ली है और यहाँ पर मैंने 1 बड़े साइज़ का नींबू लिया है और नींबू के जितनी छोटे छोटे टुकड़े हैं दोस्तों, इसे मैंने अभी कैंची की सहायता से छोटा छोटा काट लिया। इन्हें भी अभी हमें पानी में उबालना है। 2 से 3 मैंने अदरक के टुकड़े लिए हैं, जिन्हें मैंने छील लिया है, उनका छिलका उतार लिया है और धोकर रखा है। और बस अदरक को भी हम ग्रेट करेंगे। अदरक में बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है और अदरक का रस पीने से, अदरक का जूस हमारे शरीर में जब जाता है तो उससे हमारा मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है, और मेटाबॉलिज्म जब फास्ट होता है तो हमारे शरीर का, हमारा वजन बढ़ने नहीं पाता है। तो इस ड्रिंक को पीने से आपका वजन भी बढ़ेगा। तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ एक बड़े बर्तन में पानी लिया है दोस्तों। इस पानी को, इस ड्रिंक को आपको थोड़ा ज़्यादा ही बनाकर रखना है, ताकि दिन में कम से कम 4 से 5 बार आप इस ड्रिंक को पी सकें। आप देखेंगे ना सर्दी होगी, ना खांसी, ना बुखार, और बहुत सारे इन्फेक्शन से आप बच सकते हैं। तो बस नींबू के छोटे छोटे टुकड़ों को मैंने काट कर पानी में डाल दिया है। ये देखिए कुछ इस तरह से। और आप देख सकते हैं कैंची से कितनी अच्छी तरह से नींबू के छोटे छोटे टुकड़े कट जाते हैं। और इन सभी चीज़ों को अभी हमें पानी में उबालना है। तो नींबू अच्छा बड़े साइज का है, तो मैंने इसमें 1 नींबू डालूंगी। अदरक है, अदरक के 3 टुकड़े लिए हैं, तो 1 टुकड़ा मैं आपको ग्रेट करके दिखा रही हूँ। बाकी भी हमें बस इसी तरह से ग्रेट करना है और पानी में मिलाना है। तो अदरक भी दोस्तों हमें बहुत सी बीमारियों से बचाता है। अदरक और नींबू में तो विटामिन सी होता है, सिट्रिक एसिड होता है, इसलिए लेमन हम जूस जब पीते हैं वो भी पानी में उबाल कर, तब तो आप समझ सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा ये गुणकारी पानी है। आपके इम्यूनिटी सिस्टम को ये बहुत ही ज़्यादा बूस्ट करेगा। आप इसे ज़रूर पिएं दोस्तों। दिन में 4 से 5 बार आप इसे उबाल कर इस गरम गरम पानी को छान कर थर्मस में भर लें। किसी भी फ्लास्क में आप इसे स्टोर करके रखें। दिन में 4 से 5 बार पिएं। साथ ही दोस्तों मैं आज आपको इस तरह से मास्क बनाना भी बताऊंगी कि किस तरह से ये मास्क बनता है, ताकि हम बीमारियों से लड़ पाएं। मैंने यहाँ पर एक सूती रुमाल ले लिया है, ये देखिए, और रुमाल को बस इस तरह से आपको फोल्ड करना है। रुमाल को मैंने रेक्टेंगल टुकड़ों में इस तरह से फोल्ड किया। 2 रबर बैंड ले लिए हैं, जो कि मैंने रुमाल की इस पट्टी के दोनों किनारे लगा दिए हैं। तो ये जो मास्क है दोस्तों, यदि आप शहर में इसे पहनकर निकलेंगे तो किसी भी तरह के प्रदूषण से आप बच सकते हैं, बहुत सी बीमारियों से आप बच सकते हैं। तो बस इस तरह से आपको पीछे के हिस्से में दोनों रुमाल के जो टुकड़े हैं उन्हें एक के ऊपर एक डालना है, ओवरलैप करना है, और दोनों साइड के जो रबर बैंड है दोस्तों, इसे आप अपने कान में फंसा लें, ताकि आपका ये मास्क तैयार हो जाए। बिल्कुल फ्री में ही मास्क बना। आप देख सकते हैं मैंने अपने एक कान में फंसाया है और एक रबर बैंड को मैंने अपने कान के दूसरे हिस्से में फंसा लिया है। और इस तरह से आपको अपने माउथ को, नोज को बढ़िया कवर करके रखना है। इसके अलावा दोस्तों आपको आज मैं फिर से इस मास्क के को अलग तरीके से बनाना बता रही हूँ। ये टिश्यू पेपर है दोस्तों, जो कि हम अपने किचन में इस्तेमाल करते हैं, सबके पास होता है और बहुत ही सस्ता आता है। मात्र 10 रुपये में इतना बड़ा ये टिश्यू पेपर का पैकेट आ जाता है। सिर्फ 2 टिश्यू पेपर चाहिए और इस टिश्यू पेपर को एक के ऊपर एक रखें और फिर आपको इसे फोल्ड करना है। जैसे कि बचपन में हम कागज़ के पंखे बनाते थे, बिल्कुल उसी तरह से आपको इसे फोल्ड करना है। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा इसे फोल्ड करती जा रही हूँ और हाथों से प्रेस करती जा रही हूँ, एक जैसा चिकना करती जा रही हूँ, और इसी तरह से आपको इस पूरे पेपर को फोल्ड कर लेना है। तो इससे भी हम खूब अच्छी तरह से मास्क को बना सकते हैं।
और इस मास्क को पहनकर आप शहर में कहीं भी जाएं, कहीं भी ऑफिस जाएं, काम पर जाएं या बच्चे स्कूल जाएं, तब भी आप इसे ज़रूर पहनाएं। आप देखेंगे दोस्तों बहुत सी बीमारियों से आप बच सकते हैं। वैसे तो मार्केट में तरह तरह के मास्क आ रहे हैं, परंतु आजकल वो ज़्यादा ही महंगे हो गए हैं, तो क्यों ना हम इसे घर पर ही बना लें। तो इस तरह से जैसे पंखा होता है वैसा ही मैंने कागज़ को फोल्ड कर लिया है। और अब आपको क्या करना है दोस्तों, 2 रबर बैंड लेना है। ये देखिए कुछ इस तरह से, और रबर बैंड से इस पंखे की एक साइड को आप लें। ये देखिए एक तरफ मैंने रबर बैंड लगाया, पट्टी को लॉक किया और स्टेपलर की सहायता से इसे स्टेपल कर दें ताकि रबर बैंड अच्छी तरह से उस कोने में फिक्स हो जाए। बिल्कुल मेहनत की ज़रूरत नहीं है। अब दूसरा वाला भी आप इसी तरह से देख सकते हैं। ये देखिए कागज़ को मैंने फोल्ड किया, रबर बैंड को पहनाया और वापस दूसरे कोने को भी हम स्टेपल की मदद से स्टेपल करेंगे। और ये हमारा होममेड मास्क बनकर बिल्कुल तैयार। ये देखिए अब इसको मैं आपको थोड़ा सा खोल कर दिखा रही हूँ इस तरह से। अब आप इससे अपना माउथ, अपनी नोज़ अच्छी तरह से कवर कर लें, किसी भी तरह का इन्फेक्शन नहीं होगा। यूज़ एंड थ्रो है दोस्तों, आप इसे एक बार में ही इस्तेमाल करें। और ये तो इतना सस्ता है, मुश्किल से कुछ सेकंड में ही मैंने इसे बना लिया। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये फिट हो गया है।